to become a success in life. A good teacher helps us to become a good citizen of nation, to become a good human being in society. Whatever is not obtained from the teacher can not obtain from elsewhere. With grace of teacher, you can obtain everything. It's a supreme of teacher acquainted joy in express and knowledge. Thank you for listening to me, friends. Only one. Do we respect our teacher in such a manner? You have told that Guru Brahma Guru. Do we respect our teacher in such a manner? You believe? Yes, yes. I believe. Teacher is everything. Whatever is happening in the world, the spirit goes to teacher. Your desire, what your desire to achieve. But first give up.
your family. Honorable teacher and dear friends, my name is Yasuddin. Today we are together here for celebrating mega seminar of BEC. I am going to choose topic that who play more crucial role for our country, a teacher, soldier, farmer or parents. In my side, a teacher play more crucial role rather than farmer, soldier and teacher. I will try my best to explain why a teacher play best role for our country. First of all, I would like to define what is a teacher. A teacher is that person who teaches you any positive direction in every walk of life. Is a teacher. And we all know that our parents are the first teacher of our life. Do you agree or not? Yes. Teacher help us to become a good human being and a good citizen for our country. And they know that teachers are the future of any nation. I said that parent is important rather than soldiers, farmers and teachers. Because of teacher gives our knowledge after childhood, but the best teacher in our life only parents, and parents can manage food. Even if farmer is not grow crops, but parents will manage, and he can become farmer's world to us. Yeah, food is essential. You are talking about food, everybody knows that. Because I am a farmer. You don't give me your farmer. Yeah, first I want to focus on the question. What is the question? Sir said the question is who plays the most bigger role in our life? Everyone plays a role in our life, but most is parents. Because of parents can become a farmer forward for The child is left by the parents, and they are also here in this country. They are living. It's not necessary that parents maintain food or growing up. Like the child who are growing without their parents, they are not living. Parents is dead. Then other animal is become parent. It's a role in your life, but not a very big role. It's only for necessary for life. It is not to any other life issues. No, it's going on. You know, friends. मेरे दोस्तों के लिए जो अपनी girlfriend को propose करना चाहते हैं, तो ये कविता सुनने के बाद घर पे जाकर propose कर रहे हैं। कोई girlfriend नहीं है। क्यों नहीं? क्योंकि ये ना हो कि जो मेरे साथ हुआ है, वो आपके साथ हो जाए। ओह। पहली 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 वो बहारी याद है। हाँ, पहली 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 वो बहारी याद है।
और मुझको भी बचपन का प्यार याद है, बहार याद है, और मुझको भी बचपन का प्यार याद है। सुंदर सी एक लड़की 10-12 साल की थी, गोरी थी उसकी काया सूरत कमाल की थी, गहरी जो फवाली दो चुटिया करके आती, काली काली अखियां मन को मेरे लुभाती, पर रोज मेरी आंखें उसकी आंखों से लड़ती थी, क्योंकि नसीब से वो मेरी क्लास में पढ़ती थी। नजर का बाल के पार हो गया, यू देखने ही देखने में प्यार हो गया। कैसे चढ़ा था इश्क का बुखार याद है, और मुझको भी बचपन का प्यार याद है, पहली बहार याद है, और मुझको भी बचपन का प्यार याद है। नजदीक उसके जाने में मैं जाने झोंकता था, सबसे जगड़ बगल में उसकी सीट रोकता था, बिन मांगे मदद उसकी, बिन मांगे मदद उसकी मन हार से करता था, वो कोई काम कहती बड़े प्यार से करता था, बागों से मैं पकड़ के लाता उसके लिए तितली, बारी के पक्के बैरी और खट्टी खट्टी इमली, तो हर रोज इमली तोड़ने में पेड़ पर चढ़ा, फिसल गया जो पेड़ तो धड़ाम से बड़ा। मैं हो रहा था काम से बेकार याद है, बचपन का प्यार याद है, वो पहली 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 को बहार याद है, मुझको भी बचपन का प्यार याद है। लम्हा जिंदगी का आलम रूहानी हो चला था, हर लम्हा जिंदगी का तू पानी हो चला था, समय पे कूदते थे हर वक्त तराने, बंद रह के बाथरूम में घंटों गए गाने, इश्क के सागर में मैंने लगाए गोते, सूरत उसी की याद आई जागते सोते, पर प्यार के इस खेल में ये खेल हो गया, वो अगली कक्षा में गई मैं फेल। अगर भाग्य बाहर से पड़ी वो मार याद है, पर मुझको भी बचपन का प्यार याद है, वो पहली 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 वो बहार याद है, और मुझको भी बचपन का प्यार याद है। वो छटका जोर का था लेकिन मैं सह गया, वो स्कूल में ही तो है ये वो सोच रह गया, हर रोज वो स्कूल में आई नहीं नजर, पता लगाया तो मुझे पता लगी खबर, उसके डैडी का स्थानांतरण हो गया, हमारे प्रेम का बनी बनी हो गया। बचपन का प्यार याद है, वो पहली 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 वो बहार याद है, और मुझको भी बचपन का प्यार याद है। समय गुजरता गया, जवान हो गए, एक दिन सड़क के मोड़ पे मिले, फिर देखो क्या हुआ। समय गुजरता गया, जवानी आ गई, बरसों बाद याद वो कहानी आ गई, एक जिंदगी वो मुझे सड़क के मोड़ पर, मैं उससे घूमने गया जल्दी से दौड़ कर, एक लाठी जब वो बोली अपने सजीले सैया से, एक लाठी जब वो बोली अपने सजीले सैया से, मिलवाती बच्चे मुझको मां बदला प्यार का वो ज्वार याद है, मुझको भी बचा का प्यार याद है। प्यार मोहब्बत इश्क होता अपने आप है, कहते हैं प्यार मोहब्बत इश्क होता अपने आप है, बेटे जिंदगी छंड हो जाएगी क्योंकि धोखा ही सबका बाप है। अभी अभी तो टूटा हूँ, थोड़ा वक्त लगेगा संभलने में, अब
अभी अभी तो टूटा हूँ, थोड़ा वक्त लगेगा समझने में, बस कुछ दिन की बात और है, फिर मैं भी एक्सपर्ट हो जाऊंगा जल्दी बदलने में। मैं हरिद्वार से हूँ और यहाँ पर दिल्ली में रहता हूँ, तो मम्मी की याद बहुत याद आती है। जब खाना खाता हूँ तभी भी मम्मा का याद आता है, बहुत याद आता है मम्मी का। तो मम्मी के लिए एक याद, एक शायरी है, वो मैंने खुद ही लिखी है। वो माँ का प्यार बहुत याद आता है, वो माँ का प्यार बहुत याद आता है। खाना खाते टाइम रोटी का कम पड़ जाना, खाना खाते टाइम रोटी का कम पड़ जाना, और माँ की थाली में एक ही रोटी का होना, और माँ की थाली में एक ही रोटी का होना, और उसमें से भी एक रोटी दे देना, वो माँ का प्यार बहुत याद आता है। Yes, I'm looking at you. It's my favorite song, it's a very old song.